आज हम बात करेंगे जॉ पेन के बारे में। जनरली जो हमारा जॉइंट होता है टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट, इसके डिसफंक्शन की वजह से हमें इसकी तकलीफ ज़्यादा होती है। करेक्शन देखेंगे। यहाँ पे हमें हल्की सी मिसअलाइनमेंट मिल रही है। करेक्शन 1 2 3 breathe out, breathe out, breathe out। एक बार और करेंगे। रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स।